ये 5 डिजिट का सेमी माइक्रो बैलेंस है हमारा। उसके साथ हमने ये डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर हमारा वाला अटैच किया है। अब यहाँ पे प्रिंट देने के लिए जैसे ही वेट रखा, यहाँ पे प्रिंट का कमांड देंगे तो ये डिस्प्ले के ऊपर से आपका यहाँ पे प्रिंट आउट स्टार्ट हो जाएगा। इस तरह से आपका यहाँ पे प्रिंट आउट स्टार्ट हो जाएगा। हेडर, फूटर, आईडी नंबर, सीरियल नंबर, बैच नंबर सब कुछ आएगा, वेट आएगा, सिग्नेचर आएगा, एंड टाइम भी आएगा। तो ये इस तरह से ये मशीन के साथ हमने डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर अटैच किया है। ठीक है, प्लीज़ कॉल फॉर मोर डिटेल्स। थैंक यू।